नाशिकच्या सातपूर भागातून अतिशय संतापजनक घटना समोर आली आहे सातपूर भागातील श्रमिक नगर परिसरात असणाऱ्या महादेव मंदिरात खेळणाऱ्या पाच वर्षीय मुलीचा कुत्र्याने चावा घेतल्याचा प्रकार समोर आला आहे धक्कादायक म्हणजे मालकानेच कुत्र्याला पाच वर्षीय मुलीचा चावा घेण्यास प्रवृत्त केल्याचा सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कैद झाला आहे या प्रकरणी कुत्र्याच्या मालकाविरोधात सातपूर पोलीस स्टेशन येथे गुन्हा दाखल करण्यात दा आला आहे पोलीस या घटनेचा अधिक तपास करत आहे सातपूर भागातला श्रमिक नगर हा अतिशय गजबजलेला परिसर आहे या भागातील महादेव मंदिरात पाच वर्षांची मुलगी खेळत असताना पाळीव कुत्र्याने तिचा चावा घेतला कहर म्हणजे कुत्र्याला मालकाने चावा घेण्यासाठी प्रवृत्त केल्याचं समोर आलं आहे कुत्र्याने मुलीच्या डाव्या हाताला चावा घेताच मुलीला धीर देण्याऐवजी त्या मालकाने पीडित मुलीलाच मारल्याचा देखील सी सी टी व्हीमधील व्हिडिओ सम सु... वरून समोर आला आहे हा संतापजनक प्रकारामुळे परिसरात संतापाची लाट निर्माण झाली आहे पाळीव कुत्र्याच्या मालकाविरोधात सातपूर पोलीस स्टेशन गुन्हा दाखल करण्यात आला है। आहे हे पहिले भी ऐसा एक हादसा हुआ था जिस बच्ची को अभी कुत्ते ने काटा है तो पहले उसी कुत्ते ने और उसके ही बडे भाई को काटा था तो हम लोगों ने उनको पहले भी बताया था कि आप वो कुत्ता लेके जाइए लेकिन वो हमसे बोलते थे कि नहीं वो हमारा कुत्ता है हमारे पास उसका लाइसेंस है फिर हमने उनको पूछा कि सूचा आपका लाइसेंस तो बोल रहे थे हम आपको क्यों लाइसेंस दिखाए तो फिर उस वजह से उनका झगड़ा भी हुआ था फिर पहली बार हमने उसको छोड़ दिया एक फेस्टिवल के दौरान वो बच्चा पतंग पकड़ने के लिए गया तो था उसने उसका कुत्ता उनके लड़के पे छोड़ दिया था वो झगड़ा हमने पहली बार छोड़ दिया फिर दूसरी बार उनकी लड़की ने काटा तो फिर हमको बोलने के लिए गए कि पैसे दे दो तो वो बोल रहे थे कि नहीं हम क्यों खर्चा करें हमने थोड़ी कुत्ते को बोला था कि उसको काटो फिर उन्होंने पुलिस कम्प्लेट किया तो पुलिस के सामने उन्होंने कबूल किया कि हम पैसे देंगे ट्रीटमेंट करवाएंगे लेकिन फिर बाद में जब वो दवा खाने में गए तो उन्होंने ट्रीटमेंट के लिए ना बोल दिया मैम आपका नाम क्या है सोनाली वाले रावपुर पुलिस स्टेशन में जो कुत्ते का मालिक है उनके ऊपर गुना दाखिल किया है और उनको कलम दो सौ इक्यानो एक सौ पच्चीस एक सौ इक्यावन दो और तीन तीन गानों के कलम लगाए और माननीय नलोडे मार्गदर्शन के आगे की कार्रवाई चालू है सर आरोपी का नाम क्या है उसमें अधिहाड़े करके अधिहाड़े करके उसको हिरासत में लिया है अभी तक क्या नहीं है हाँ जी हाँ उनको नोटिस दिया है लुकआउट नोटिस दिया है ब्यूरो दिय। रिपोर्ट माजा महाराष्ट्र न्यूज माशी